हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और आज हम बनाने जा रहे हैं छेना पोड़ा। छेना पोड़ा उड़ीसा का एक बहुत ही फेमस स्वीट डिश है जो बहुत ही इजी एंड बहुत ही टेस्टी बनता है। छेना पोड़ा बनाने के लिए हमको सिर्फ 6 इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। मैंने छेना घर पे पहले से बना के रखा है। मैंने यहाँ पे 1.5 लीटर्स ऑलमोस्ट दूध यूज़ किया है छेना बनाने के लिए। और छेना का पानी आप मत फेंकिएगा, उसको हम यूज़ करेंगे बाद में। और साथ ही में हम चीनी ले लिए हैं, आधा कप चीनी जो पाउडर कर लिया है मैंने पहले से। और हम कुछ ड्राई फ्रूट्स ले लेंगे। हम करीबन 3 चम्मच सूजी लेंगे या रवा जिसको बोलते हैं हम कुछ ले लीजिए, 4 से 5 इलायची ले लीजिए। और ये छेना का पानी जो मैंने बचा के रखा था 2-3 चम्मच। हमने यहाँ पे एक बड़ा कटोरी ले लिया है जिसके अंदर हम मिक्स कर सकते हैं। हमने पूरा छेना डाल दिया है और साथ ही में हम डालेंगे इसके अंदर रवा या सूजी जो भी आप बोलते हैं इसको, वो हम डाल देंगे। मैंने यहाँ पे बड़ा 3 चम्मच यूज़ किया है। और साथ ही में हम डालेंगे चीनी आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, ज़्यादा कम। मैंने यहाँ पे आधा कप चीनी का इस्तेमाल किया है, आप कम भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको नहीं पसंद है ज़्यादा मीठा। उसके साथ ही हम डाल देंगे इलायची के हम छिलके हटा के इसके अंदर डाल देंगे। और कुछ ड्राई फ्रूट्स आपके पसंद के, मैंने यहाँ पे काजू और किशमिश का यूज़ किया है। और हम इसको अच्छे से चम्मच से मिला देंगे ताकि ये छेना बहुत ही सॉफ्ट हो। मैंने इसको एक डिश में ट्रांसफ़र कर लिया है ताकि मैं इसको अच्छे से हाथ से मिला पाऊँ और इसको सॉफ्ट बना सकूँ। इसका कंसिस्टेंसी थोड़ा सा वाटरी होगा, एकदम आप इसको ड्राई मत कर लीजिएगा। जब आपको ज़रूरत पड़े इसके अंदर छेना का पानी यूज़ कीजिएगा। और ऐसा एक डो बनना चाहिए। और साथ ही में हम इसके अंदर डाल देंगे 2 चम्मच देसी घी, क्योंकि देसी घी टेस्ट गुड विद एनी ऑफ द इंडियन स्वीट। सो देसी घी डाल दिया है हमने और इसको अच्छे से मिला लेंगे। हमने यहाँ पे एक बेकिंग ट्रे ले लिया है जिसके अंदर हमने घी से ग्रीस कर लिया है। आप चाहे तो घी या बटर किसी चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल है। इसके अंदर हमने पूरा मिक्सचर डाल देना है। आपको कंसिस्टेंसी देख लीजिए, आप ऐसे ही कंसिस्टेंसी होना चाहिए, ना ही ज़्यादा ड्राई ना ही ज़्यादा वाटरी। और इसको अच्छे से लेवल कर दीजिएगा एंड इट शुड बी स्मूथ ताकि बहुत अच्छे से बेक हो जाए। हमने यहाँ पे ओवन को प्री हीट कर लिया है ऑलमोस्ट 5 मिनट तक। और हम बेक करेंगे इसको 180 या फिर 180 डिग्री सेल्सियस में करीबन 40 मिनट्स तक। 40 मिनट्स बाद आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना सुंदर हो गया। ये प्रॉपरली बेक हो चुका है एंड इट इज़ रेडी टू बी सर्व्ड। पोड़ा को हमने निकाल लिया है प्लेट में एंड आप इसको चाहे तो फ्रिज में रख के ठंडा करके भी खा सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।